नमस्ते भाई मैं बलराम किसान बड़वानी मध्य प्रदेश भारत से मैं आज आया हूं पपीता किसान के लिए जिन भी मित्रों को पपीता लगाना है कुछ शुरुआती स्ट्रक्चर में बतला देता हूं ताकि आप लोगों को पपीता लगाने में आसानी रहे या जो लगा चुके हैं उनको क्या चीजें ध्यान में रखना है नंबर एक पपीता लगाते समय आपको चयन करना पड़ेगा बीज कौन सा लें या पौधा कौन सा लें इसमें दो तरह के पौधे या बीज के ब्रांड है मार्केट में बहुत सारे चल रहे होंगे लेकिन व्यापारी केवल पसंद करता है सात सौ छियासी ताइवान रेड लेडी ये तीनों नाम एक ही तरह के बीच के हैं दूसरा इसके आगे आएंगे तो बहुत सारे अलग अलग ब्रांड मिल जाएंगे ग्रीन बेरी आइस बेरी विनायक और लाल पपीता ऐसे बहुत सारे नाम मिल जाएंगे ग्रीन बेरी आइस बेरी यह लोकल क्षेत्र के लिए है आप जो नजदीकी अगर बेचना चाहो तो इन्हें सिलेक्ट कर सकते हो इनका छिलका पतला आता है यह लंबी दूर ट्रेवल नहीं करता है सेवन एट सिक्स ताइवान रेड लेडी ये एक ही पपीता के तीनों नाम है यह लंबी दूर ट्रेवल करते हैं इसलिए पूरे भारत के व्यापारी इस पपीता को पसंद करते हैं अभी जमीन की तैयारी आपको करना है पपीता लगाने से पहले तो गहरी जुताई करना है गहरी जुताई करके पंद्रह दिन रेस्ट देना है ताकि हवा उसकी रिलीज हो जाए उसके बाद में उसमें एक हजार पौधे पर या एक एकड़ की मैं बात करूं तो आपको तीन ट्राली गोबर और एक टन जिप्सम डालना है एक एकड़ में तीन ट्राली गोबर और एकटम जिप्सम डालना है जमीन तैयारी करके जमीन जब रोटा चलाएंगे उसके पहले अभी आप ड्रिप से लगा रहे हो तो भी यही है, तो है। पपीता का ग्राफ होना चाहिए लाइन से लाइन पांच फीट पौधे से पौधा सात फीट इसके अलावा पपीता किसी भी ग्राफ में हंड्रेड सक्सेस नहीं होगा वायरल और फंगल निश्चित आएगा पिस्तालीस स्क्वायर फीट का सराउंड लेता है पौधा और एक एकड़ में नौ पौधे लगते हैं और मेड़ पर आपको पांच पांच फीट पर लगाना है तो सौ पौधे ये बढ़ जाएंगे आपके एक पौधे आएंगे प्रति एकड़ लाइन से लाइन पांच पौधे से पौधा नौ वो आएगा झिकझेक आगे पीछे पूरे बाउंड्री पर पांच पांच फीट पर पौधे लगाना है चारों तरफ तो ये पांच पांच फीट पर पौधे लगाने से क्या होगा कि आपके फील्ड में सौ पौधे बढ़ जाएंगे और नौ टोटल मिलाकर एक हजार अड़सठ आपको एक एकड़ के लिए पौधे अगर बुक करना है या बुलवाना है कहीं से या कुछ किसी को ऑर्डर देना है तो 1100 पौधों का ऑर्डर देना है एक, एक एकड़ के लिए पौधे लगाने का सिंपल सा तरीका है जहां हमारा पौधा लग रहा है ड्रिप से हो या फ्लड से हो वहां पर गड्ढ करना है गेती निकालना है गड्ढ करना है गेती निकालना है वहां पर जो मिट्टी है उसको निकालना नहीं है केवल मार्किंग करना है गेती वापस निकालना है उसमें आधा लीटर पानी डालना है कीचड़ बनाना है पौधा लगाते समय थैली या ट्रे में आएगा उसको फाड़ना है या तोड़ना है खींचना नहीं है पौधा आराम से उठना चाहिए जहां हमने मार्किंग किया वहां कीचड़ बनाना है 500 सौ एम पानी डाल करके उसमें कीचड़ को हटाया पौधा रखा कीचड़ छोड़ दिया ये पौधा लगाने का सिंपल सा तरीका है अगर ऐसा पौधा लगाएंगे तो हंड्रेड पौधा सेटिंग होगा इसमें एक चीज का ध्यान रखना है पौधा लगाने से पहले और पौधा लगाते समय कुछ दो तीन ड्रेंचिंग करना है जिससे पौधा डंपिंग नहीं होगा और जिन इंप्रेशन हंड्रेड होगा जिस दिन हमें पौधा लगाना है उस दिन एक दिन पहले उसके एक दिन पहले पंद्रह लीटर पानी में तीस ग्राम ब्लू कापर दो ग्राम स्टेप्टोमाइसिन छह ग्राम की पाउच आती है एंटी बैक्टीरियल रहती है एंटी उसे एक दो सौ एम एल पानी कुनकुने में दो ग्राम डालना है उसको हिलाना है और पंद्रह लीटर पानी में डालना है स्टेप्टोमाइसिन ठंडे पानी में घुलता नहीं है उसे कुनकुने पानी में ही घोलना पड़ेगा जनरल सामान्य दुकानों पर मिल जाएगा जो पौधे हमें लगाना है उसके एक दिन पहले पंद्रह लीटर पानी में तीस ग्राम ब्लू कापर दो एम ग्राम स्टेप्टोमाइसिन का घोल बनाना है उन पौधों पर स्प्रे करना है अच्छा गहरा स्प्रे करना है पीछे से साधे पानी का स्प्रे करना है ताकि वो धुल जाए और पौधों की डंडी से उतरते हुए नीचे थैली में चले जाए ये ड्रेंचिंग करने की विधि है पौधों को ड्रेंचिंग कैसे करें पौधे लगाने से पहले ब्लू कापर स्टेप्टोमाइसिन की ड्रेंचिंग करना है तो स्प्रे करने के साथ में पीछे से पानी देंगे तो वो ड्रेंच हो जाएगी अब जिस दिन पौधे लगा रहे हैं उस दिन आपको कीचड़ बनाकर के पौधा रखना है और कीचड़ को ढकना है जिस पानी से कीचड़ बना रहे हैं उस पानी में लेंगे क्या 200 लीटर पानी 20 ग्राम डेंटाशू यह कीड़े को भगाने के लिए मारने के लिए है इट ग्रब गोबरेला कीड़ा या इस तरह की कोई चीजें आपके पौधे को नुकसान ना करे 200 लीटर पानी में 20 ग्राम डेंटाशू 100 ग्राम बावेस्टिन 100 ग्राम सुक्रोज सुक्रोज बी किसान का प्रोडक्ट है इंडिया में कहीं पर नहीं मिलता है आपको बी किसान पर आर्डर दे करके बुलाना है बी किसान ग्रुप ने डाक व्यवस्था से ज्वाइंट वेंचर कर रखा है भारत डाक जो है गवर्नमेंट की डाक व्यवस्था है उसके थ्रू आपके पास आएगा आपके नजदीकी जहां भी पोस्ट ऑफिस होगा वहां से आपको कलेक्ट करना है आपको अगर सुक्रोज बुलाना है चौराणु दो सौ पैतालीस अड़तीस दो सौ बावीस यह ऑफिशियल नंबर है दो सो लीटर पानी में बीस ग्राम डेंटाशू कीचड़ मारने के लिए सो ग्राम बावेश नाशक के लिए और सौ ग्राम सुक्रोज पौधे को जस्ट एनर्जी मिल जाए इसके लिए कीचड़ बनाकर के पौधे को तिरछा लगाना है यह महत्वपूर्ण बात है पपीता लगाना है भारत में दक्षिण तरफ सूर्य चलता है ज्यादा से ज्यादा तो जो हमने गड्ढ बनाया उसमें आधा लीटर पानी डाला उसमें कीचड़ बनाया तो पपीता सीधा नहीं रखना है पिस्तालीस डिग्री के टेम्परेचर पर तिरछा रखना है पिस्तालीस डिग्री टेम्परेचर सॉरी पिस्तालीस डिग्री के कोण पर तिरछा रखना है तिरछा रखा उसमें कीचड़ वापस लगा दिया ये तिरछा पपीता क्या होगा तीन दिन में ऐसे कर्व लेकर के धीमे से खड़ा होगा ये धीमे से खड़े होने पर यहां इसका मसल्स मोटा होगा पपीता का मसल्स होगा मोटा और ये रुक करके धीमी गति से चलेगा तिरछा लगाने का एक ही उद्देश्य है, तिरछी दिशा होनी चाहिए दक्षिण आपकी ड्रीप पूरा पश्चिम है तो भी दक्षिण आपकी ड्रीप उत्तर दक्षिण है तो भी दक्षिण दिशा कोई सी भी हो पौधे को दक्षिण दिशा में तिरछा लगाना है सीधा भी लगा सकते हो लेकिन तिरछा लगाओगे तो 10 परसेंट उत्पादन बढ़ेगा नीचे से पौधे का डेवलपमेंट टखना मोटा होगा और झाइल मोटी होगी ये धीमे से खड़ा होगा तो पौधा रुक के चलेगा माल नीचे से लेगा पौधा लगाते समय कीचड़ बनाकर ही लगाएं। उसके बाद दूसरे दिन जिस दिन पौधा लगाया उसके दूसरे दिन आपको एक ड्रेंचिंग करना है 200 लीटर पानी 30 से 40 किलो ताजा गोबर 5 किलो गुड़ 200 ग्राम सुक्रोज यह पौधे के लिए रेडी फूड है और कीचड़ बनेगा ये 200 लीटर पानी में 30 से 40 किलो गोबर का कीचड़ बनेगा तो जहां पौधा लगाया वहां पर तने पर डायरेक्ट ड्रेंच करना है जब ये कीचड़ का पानी जाएगा तो कीचड़ ऊपर रह जाएगा गोबर की छाणिया का वो कचरा ऊपर रह जाएगा लेकिन नीचे उसका हंड्रेड गुड़ और सुक्रोज उतर जाएगा तो पौधे को फटाक से एनर्जी मिल जाएगी और यह जो कीचड़ रहेगा इससे कचरे की मल्चिंग जैसा होगा और पौधा रात और दिन काम करेगा रूट को डेवलप करने में मल्चिंग के कारण लगाते समय और दूसरे दिन की ड्रेंचिंग हंड्रेड आवश्यक है इसके बाद में फिर हर पांच से छ दिन में आप ड्रेंचिंग कर सकते हैं 19, 19, 19 डायरेक्ट भोजन है पांच दिन के बाद पौधे से दूर डाल सकते हैं उसके बाद कैल्शियम सल्फर होमिक एसिड इसकी ड्रेंचिंग कर सकते हैं शुरुआत प्लांटेशन से तीस दिन तक हर पांच से सात दिन में कुछ ना कुछ भोजन देना है उन्नीस उन्नीस से डायरेक्ट भोजन दे सकते हैं कैल्शियम सल्फर पोटेशियम से डायरेक्ट भोजन दे सकते हैं अल्टरनेट ले सकते हैं मित्रों यह पपीता लगाने का सिंपल सा ट्रिक है सही तरीका है अगर यह हमने किया तो शुरुआत के तीस दिन के अंदर आपके पांच पत्ते आएंगे पपीता में और यह पांच पत्ते हंड्रेड ग्रीन रहेंगे और एकदम शाइनिंग और स्मूथ और मोटे रहेंगे मतलब आपका जिन इंप्रेशन हो गया पपीता का और जो डंडे की मोटाई है पपीता की यहां पर हार्डनिंग सिम्टम दिखेगा और यहां पर मेच्योरिटी नहीं दिखेगी पौधा बचपना दिखेगा तो यह सही साइनिंग है और हंड्रेड हरा पत्ता दिख रहा है पांच से पत्ते आ रहे हैं महीने में मतलब आपके पौधे का जीन हो गया आगे इसको वायरल और फंगल अगर इस ट्रीटमेंट से हमने किया लगाया तो कम से कम या नहीं के बराबर आएगा मित्रों छोटी सी बाइट थी पौधा लगाना कैसे उसका ग्राफ और उसका तरीका ठीक है मैं बलराम किशन बड़वानी मध्य प्रदेश से अगर जिन किसानों को हैंड होल्डिंग सपोर्ट चाहिए बी किसान से वह YouTube पर जाएं <laughs> किसान पाठशाला को सब्सक्राइब करें और आपके घर बैठे ही अलग अलग बाइट्स लेते रहें और मैं बोलता हूं जिन किसानों को हैंड होल्डिंग सपोर्ट चाहिए यहां से संतुष्टि कम मिल रही है तो आप बी किसान पर बैलेंस फर्टिकेशन सॉफ्टवेयर रजिस्टर्ड कर सकते हैं एक रुपए प्रति पौधे का साल भर का गाइडलाइन का चार्जेस है आपने जितने पौधे लगाए वन टाइम एक बार देना पड़ेगा हमारा ऑफिशियल नंबर है चौराणु दो सौ पैंतालीस अड़तीस दो सौ नाइन फोर टू फोर फाइव थ्री एट ट्रिपल टू मैं बलराम किशन बड़वानी मध्य प्रदेश से किसानों के लिए ऐसे ही आता रहूंगा मिलता रहूंगा जिनको मेरी बाइट्स अच्छी लग रही है और किसानों तक इसे शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू जय हिंद जय भारत